जी कैसे हो? ठीक। क्या दिक्कत है? ये रखी रही है मशीन तुम्हारी? है मशीन चलती है, रखी रही है। ये अचानक जो है ना बंद हो गया था, कार्बन लगाए तो ये है ना ये आवाज़ करता है सिर्फ है क्या, ये आवाज़ घर घर करता ना इसलिए। स्विच जो है ना चेंज तो जाम हो जाएगा। स्विच सही है और कार्बन टच नहीं हुआ होगा। मैंने भी कूलर लगाया था ना, उसकी वजह से नहीं चलती। ये आवाज़ खत्म नहीं होगा। आवाज़ के चक्कर में हम वहाँ से आया था। वहाँ भी वह मैकेनिक वहाँ मशीन नहीं बनाता। एक बार यहाँ से जो मशीन बना के लेके गए थे ना, तो इसीलिए हम वहाँ से किराया 50 रुपये किराया लगा करते हैं यहाँ, इसलिए जहाँ अच्छा चीज़ बन जाए एक बार दौड़ना नहीं छोड़ता। पानी नहीं है पीने को, पानी नहीं है। दोनों बैरिंग खराब है, दोनों बैरिंग खराब है।
अब इधर से हो गया हूँ। 608 की वायरिंग, 608 की वायरिंग नहीं है, लगानी है लगाओ भाई, लगानी तो है इसमें। क्या जा रहा था, एक वायरिंग उठा ली, बंद पहुँचा दी बाद में, जल्दी ला फटाफट। मेरी